राउंड बार को हेक्स कैसे बनाएंगे, देखिए इसको हमने 3 बाजू को हेक्स करके लिया है। देखिए ये पूरा ऐसे बनेगा 6 बाजू को। तो देखिए 3 बाजू पहले हमने 30 डिग्री एंगल पे लगा के बना के लिए है मिलिंग मशीन पे। अभी जो है बाकी 3 बाजू को हम एक पट्टी के ऊपर पकड़ के अच्छे से बाकी का जो अपोजिट 3 बाजू कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ऐसे करके देखिए हम लगा लिया है भाई इसको एकदम अच्छे से। उसके बाद मशीन चालू किया है और इसको कट लगाएंगे। जितने का हेक्स बनाना रहेगा उसके हिसाब से अपने को कट लगा लेना है। ये देखिए हमारा जो कट लग रहा है। तो अभी अपना जॉब का जो डायमीटर था राउंड वाला वो हेक्स बन के तैयार हो जाएगा एकदम मस्त तरीके से, प्रॉपर तरीके से। ये देखिए मैं निकल के आपको दिखाता हूँ। देखिए हेक्स बन गया है। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।